नहीं फसा नाजुनी आगे ऐसा हटा दो नाजुनी ओए नाजुनी ऐसा सेंटर भी जो लगा आगे पीछे ना ले हाँ भाई आज आपको बहुत तकलीफ है ना ये कम है हमारी अपनी एक गाड़ी ऊपर बंद है एक दो इधर बंद है सप्लाई में बस इधर ही है पानी में बीच बारिश होने वाली है हम 9 बजे हरिपुर गए हरिपुर से सीधा वो नहीं वो जो आगे गाड़ी खड़ी है उधर आगे पानी दे दे आगे दे दे मेरा ख्याल है हम लोग जाएं साथ निकल लगाएं तो जी जी पानी साथ बारिश और लगने वाली है ना चाचा नहीं फंसा दो ओ नहीं फंसा तू गड्डी मोड़े ना नाली बंद क्या करने बारिश हो रही है ये हमारे नहीं फंसा है ड्रोन ये दरिया सिंध से जा रहे हैं रावी में ये हालात है इधर मुल्क के ओहो तुम्हारा बात मेरे लोग ऊपर वहाँ इमरान खान ने नहीं बारिश लाई हो यार ये आवाम सब तकलीफ यार बहुत ज़्यादा पानी है बहुत ज़्यादा पानी यार वो बंदे निकल गए यार हम भी गए उधर आगे तक गए असल पता है क्या पानी बहुत है वो आगे से वो 1-1-2-2 वाला जा रहा है वहाँ से आगे सर बारिश और लग रही है तेज वापसी पानी और होने